पॉलन एलर्जी से कैसे बचा जा सकता है और इसके फैक्टर क्या क्या है? सो पॉलन एलर्जी अगर हम देखें तो एक सीजनल एलर्जी है। ज़्यादातर ये ऐसे टाइम पे, जैसे आजकल मार्च अप्रैल में जब बहुत सारे फूल और पराग आते हैं तो उससे ये बढ़ती है। इसके बचने के उपाय बड़े सिंपल हैं। अगर हमें किसी आदमी को पहले से एलर्जी के लक्षण हैं तो उसको मास्क पहनना चाहिए। हमारे पास एलर्जी वाली दवाइयाँ होनी चाहिए कि अगर हम उसको एक्सपोज हो रहे हैं तो। मेरे हिसाब से पॉलन एलर्जी बहुत कॉमन है, लेकिन उसका बचाव भी उतना ही आसान है।